माननीय सभापति जी, आशा कार्यकर्ताओं, आंगनबाड़ी वर्करों, भोजन माताओं के वेतन वृद्धि पे भी कोई उल्लेख नहीं हुआ है, वो भी अभी नंगे, उन पे भी सोचना पड़ेगा। कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल की आज सुबह 7 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आप सबने जो अभी सुना, सांसद चंद्रशेखर आजाद जी ने आप सब आंगनबाड़ी बहनें, आशा बहनें और रसोईया बहनें, आप सभी के मानदेय वृद्धि की आवाज को संसद भवन में उठाया है। याद होगा आपको, अभी एक हफ्ता भी नहीं बीता है, चंद्रशेखर आजाद जी से हमारे भाई थे, आंगनबाड़ी बहन के वो पति हैं, वो मिले थे और उन्होंने आंगनबाड़ी बहनों, आशा बहनों और रसोईया बहनों के मानदेय में वृद्धि के लिए कहा था कि वो आवाज को उठाएं और उन्होंने अपना वादा जो किया था उसको निभाया भी है। शायद धरती पर ये पहले ऐसे सांसद दिखे हैं जिन्होंने आंगनबाड़ी बहनों की समस्याओं को उठाने के मामले में सबसे पहले और इतनी जल्दी बात को संसद भवन में पहुंचाया है। अन्यथा बहुत सी हमारी बहनें, बहुत से यूनियन के भाई बहन तमाम अपने क्षेत्रीय नेताओं के लिए फूल मालाओं से स्वागत करती रहीं, लेकिन उन्होंने एक शब्द भी कभी संसद भवन में नहीं बोला। लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि बस उन तक समस्या गई और उन्होंने समस्या को संसद भवन में पहुंचा दिया। यह उनका पहला दिन था जब वो संसद में जाकर के उन्होंने अपनी बात को वहां पर उन्होंने रखा है। आपको बता दें, समा बहन है, बिजनौर जनपद से आती हैं, इनके पति ही थे जिन्होंने जो है बात को उन तक रखा था जब उनके क्षेत्र में वो आए थे और सांसद चंद्रशेखर आजाद जी ने कहा था कि हम आपकी आवाज को संसद में उठाएंगे। वैसे हर कोई नेता को आप कहेंगे तो वो भी यही कहेंगे कि आपकी आवाज को हम वहां उठाएंगे, लेकिन बहुत ही कम ऐसे लोग होंगे जो चंद्रशेखर आजाद की तरह हों और वो लोगों से किए वादों को लेकर के आगे पूरे करते नजर आए। ऐसे में आपको बता दें, देखिएगा यहां पर जानकारी हमारे पास भेजी गई थी। सुधांशु भाई, जय भीम। मैं आंगनबाड़ी समा गौतम, नजीबाबाद, जिला बिजनौर से हूं। भैया जी, जैसा कि हमने आपको पहले भी अवगत कराया था कि हम आंगनबाड़ी बहनों को सम्मानजनक मानदेय देने के लिए हमारे गांव में आए नगीना सांसद भाई चंद्रशेखर आजाद जी से अनुरोध किया गया था, जिससे माननीय सांसद जी ने वो आवाज संसद में बहुत ही जोर शोर से उठाई है, जिसका हम सब बहनें सांसद जी का दिल से जो है दिल की गहराइयों से अभिनंदन करती हैं। भैया जी, मेरे पति ने भी उनको फोन करके आंगनबाड़ी के साथ साथ आशा और रसोईया की भी आवाज उठाने की अपील की थी। आंगनबाड़ी समा गौतम नजीबाबाद से आती हैं, बिजनौर जनपद से, उत्तर प्रदेश के, जिसकी वीडियो भी उन्होंने भेजी है, मैंने देखा भी है और उन्होंने आवाज उठाई। मैंने मुख्य रूप से जो उनके द्वारा उठाई गई आवाज की जो लाइन है वो आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दी है। अब सवाल ये उठता है कि यहां पर बहुत से लोगों के मन में कि क्या हमारा मानदेय बढ़ गया? तो आपको बता दें, मानदेय बढ़ना और उसके लिए प्रयास करना दोनों अलग अलग चीजें हैं। बहुत से आपको YouTube चैनल मिल जाएंगे आज की ही तारीख में जो वीडियो बनाएंगे और बना भी चुके होंगे। कोई 18,000 वेतनमान बढ़ गया, कोई 24,000 पैसा यानी मानदेय मिलेगा, ऐसे करके उन्होंने वीडियो बना डाले हैं कि चंद्रशेखर आजाद जी ने आवाज उठाई, अब आंगनबाड़ी का मानदेय 18,000 24,000 हो गया, ऐसे वीडियो बना दिए गए। इसमें चंद्रशेखर आजाद जी की गलती नहीं है, इसमें गलती है उन लोगों की जो फर्जी रूप से अफवाहों स्वरूप चीजों को आगे बढ़ा दिए हैं। मानदेय अभी नहीं बढ़ा, उन्होंने आपकी समस्या को जहां पहुंचाना है मेन जगह वहां उन्होंने रखा है, संसद भवन में पहुंचाया है, ताकि इन मुद्दों पर सरकारें विचार करें और मानदेय वृद्धियां की जाएं। मैंने पहले भी कहा था, इसी तरीके से अगर हर एक जगह क्षेत्र से सांसद लोग आवाज को उठाने लग जाएं तो बहुत अच्छा हो जाए, क्योंकि मेन तो पार्टी किसकी, पार्टी इन्हीं लोगों की, यानी तो पार्टी वाले ही जब आवाज उठाएंगे हर जगह से तो पार्टी खुद विचार करेगी। तो ये प्रयास अगर कर लिए जाएं तो तमाम अन्य प्रयासों को करने की जरूरत ना पड़े।
अपने अपने क्षेत्रों से यूनियन के भाई बहन मिलें और अपने अपने वहां के सांसद विधायकों से कहें कि वो हमारी बात को रखें, आवाज उठाएं। कम से कम सरकार तक या संसद में ये जब आवाजें जाएंगी तो ऐसे मुद्दों पर भी लोगों का विचार होगा, ध्यान आकर्षित होगा। फिर कोई अच्छे नियम, कुछ अच्छा मानदेय वृद्धि भी सरकारें हम लोगों को दे सकती हैं। तो प्रयास कीजिए। ऐसे ही देखो, उन्होंने प्रयास किया और प्रयास सफल रहा। अब वही चीजें हैं, अगर आप कुछ भी प्रयास नहीं करोगे तो कुछ भी आगे की संभावनाएं नहीं बनेगी। यहां पर संभावना बनी है, अब ऐसे ही आवाज उठती रहेगी तो बहनों का कुछ भला होगा। अब यहां पर देखिए, आगे कुछ होगा, सरकारें विचार करेंगी, वो एक अलग पहलू है, लेकिन मांग रखी है सांसद जी ने, ये बहुत बड़ी बात है। जब इसी तरीके से आवाजें उठाई जाती हैं, सदन में चर्चाएं होती हैं, तभी तो वो चीजें लागू होती हैं और वो पास की जाती हैं, प्रस्ताव बनते हैं उन चीजों पर, फिर उन पर पार्टियों की मोहर लगाई जाती है। तो कुल मिलाकर के आप लोगों को ध्यान देना है ऐसे मामलों में कि अपने अपने क्षेत्रों से आप आवाज उठाने के लिए थोड़ा प्रयासरत रहें और प्रयास करें। वहीं दूसरी तरफ आप मध्य प्रदेश राज्य में, अन्य राज्यों में आप देख रहे हैं बहनें हमारी अपनी सीधा मंत्री लोगों से भी विभाग की मिल रही हैं, उनको भी समस्याओं का ज्ञापन दे रही हैं, ऐसे सब वो कर रही हैं। तो यूपी में भी आप सब लोग थोड़ा कमर जो है कस लीजिए और प्रयासों को जो है कीजिए। ये प्रयास किसी यूनियन की तरफ से नहीं रहा, ये प्रयास जो है आंगनबाड़ी समा गौतम बहन जो नजीबाबाद से आती हैं उनके पति की तरफ से रहा। उन्होंने जो है उनके वहां चंद्रशेखर जी आए थे और उन्होंने बात को रखा था। मैंने वीडियो और वो क्लिप सब कुछ आपको पहले मैंने दिखा भी दिया है और आप सबने देखा भी है। और उनका ये प्रयास बहुत ही जल्दी रंग भी लाया, जिस चीज के लिए उन्होंने किया कि आवाज उठाई जाए, और तो आवाज उठाई गई है। अब देखो, बहुत से लोग कहेंगे मानदेय तो नहीं बढ़ गया, तो भैया मानदेय वृद्धि देना, मानदेय बढ़ाना किसी सांसद या विधायक के हाथ में अकेले एक के नहीं होता, यह समझ लेना। पार्टी पूरी चाहेगी तो उन चीजों पर आगे प्रस्ताव बनेंगे, फिर वो चीजें जो है पास की जाएंगी, तब कहीं जाकर के वो होती हैं। उसके लिए वही चीजें कि हमारी समस्याओं को, हमारी मांग को करने वाला तो कोई हो। हम लोगों के मांग करने में किसी चीज के और पार्टी के नेताओं के द्वारा वो चीज मांग करने में बहुत बड़ा फर्क होता है। हम लोग क्यों चाहते हैं कि नेता लोग हमारी आवाज उठाएं? क्योंकि उन्हीं के जरिए से तो सब होना है। जितना आप मांग करोगे नहीं कोई सुनेगा, क्योंकि जनता तो बहुत जो है करोड़ों में है। लेकिन अब वही चीजें गिने चुने वही आपके जो नेताजी हैं वो आवाज अगर उठाएंगे, आवाज बनेंगे आप सबकी, तो मोहर तो उनको ही लगानी है। यानी जो भी करता धरता है वो तो पार्टी ही है, नेता ही है। तो देश के तो जो भी नियम कायदे बनाने होंगे, जो भी वृद्धियां करनी होंगी, वो उन पर डिपेंड करेगा। तो वो उन चीज़ों के प्रस्ताव बनाएंगे, करेंगे, और उन पर फिर आधिकारिक रूप से विभागों के अधिकारियों की, उन सब की फिर मोहरें भी लग जाती हैं। क्योंकि जो पार्टियां चाहती हैं होता तो वही है देश में, ये तो आप सब भली भांति जानते ही हैं। तो यहां पर सभी नेता लोगों से मिलिए और उनसे कहिए कि वो आवाज को इसी तरीके से उठाएं जैसे चंद्रशेखर आजाद जी ने उठाई है। ये प्रयास बहुत ही अच्छा रहा। समा बहन को और उनके पति को, दोनों लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और उतना ही और उससे ज्यादा ही धन्यवाद चंद्रशेखर आजाद जी को कि उन्होंने हमारी इन भाई बहनों की बात को रखा, और साथ ही सभी लोगों की, जो भी हमारी बहनें उम्मीद लगा करके बैठी थी कि कम से कम वो आवाज उठाएंगे, तो उनकी तरफ से भी चंद्रशेखर आजाद जी को बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी वो इसी तरीके से आवाज को आंगनबाड़ी बहनों की उठाते रहें जब तक आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय वृद्धि ढंग का सरकार ना कर दे, क्योंकि ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी है। और मुझे उम्मीद है कि आगे भी भविष्य में जब भी सरकारें इन चीजों पर विचार नहीं करेंगी, मानदेय वृद्धियां नहीं करेंगी, तो चंद्रशेखर आजाद जी एक बार फिर आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय के हक के लिए, वृद्धि के हक के लिए जो है मैदान में इसी तरीके से संसद में गूंजेंगे। तो ऐसे में आप लोगों का कुछ कहना हो तो कमेंट में आप कह सकते हैं। इधर हेमलता जी आजमगढ़ से आती हैं, उन्होंने अपने वहां से एक ये मामला भेजा है उमंग ऐप को लेकर के। उन्होंने कहा कि उमंग ऐप नहीं चल रहा है, क्या सबके साथ ऐसा है कि केवल मेरे साथ ऐसा है? तो देखो, सबके साथ ऐसा नहीं होता है, ज्यादातर लोगों के साथ ऐसा है, ये कह सकते हैं। क्योंकि सबके कहने का मतलब फिर किसी का भी ना खुले तो वो कहा जाए, लेकिन बहुत से लोगों का उमंग ऐप खुलता है और चलता है। और ऐसे भी लोग हैं जो आपकी तरह हैं जिनका नहीं खुलता है। तो आप परेशान ना हो, क्योंकि इसमें किसी भी तरह की दिक्कतें हैं। जैसे इसमें एक समथिंग वेंट रॉन्ग ऐसे करके एरर आ जाती है, तो ये बहुत से लोगों में आता है, नहीं खुलता उमंग ऐप से, चाहे जितना चेक कर लो। फिर तो आपका अगर नहीं हो रहा तो परेशान ना हो।
एक बार आप पीएफएमएस पोर्टल के थ्रू चेक कर लें। पीएफएमएस पोर्टल सर्च कीजिएगा, नो योर पेमेंट में जाइएगा और वहां पर आप जो भी डिटेल्स है उसको भरिए और चेक करके वहां से पुराने वाले जो है तरीके से उसको देख लीजिए, शायद वहां से हो जाए। कई लोगों को शायद डेटा फीड ना हो पोर्टल पर, पीएफएमएस पर, इस वजह से शायद चेक करने में दिक्कतें आती हों, ऐसा जो है लगता है। बाकी क्योंकि यही वजह हो सकती, बहुत से लोगों का नहीं हो रहा। वसुधा देवी फर्रुखाबाद से हैं, इनका अपना कुछ अलग ही कहना है। इनका कहना है, सर बताओ, वर्ष 2010 से चार्ज में हूं, सहायिका के पद पर हूं, मैं इंटर पास हूं, उम्र भी 45 से कम है। 2021 में भर्तियां निकली थी, मैंने फॉर्म डाला था, नगलागढ़ी सुल्तानगंज खरेटा में। वर्ष 2023 में खाली नहीं बताया गया, कहा गया कि उसने त्यागपत्र नहीं दिया। मैंने अपना प्रमोशन करवाना चाहती थी और सभी कागज पत्र जमा किए थे सीडीपीओ सर के पास। क्या आप सभी लोग बताओ, वर्ष 2010 से कार्यकर्ती के द्वारा कोई कार्य नहीं किया जा रहा, ना ही त्यागपत्र दिया जो गया, तो क्या जो है सेवा समाप्त नहीं होती? इस तरह से देखो, कहना चाहेंगे कि यहाँ पर आप तो कह रही हैं 2010 से वो कार्यकर्ती जो हैं, जो आपके वहाँ की, वो कार्य नहीं करती हैं, तो क्या आपके पास कोई साक्ष्य इस बात का कि वो 2010 से कार्य नहीं करती? अगर है तो वो साक्ष्य आप ले जा करके डीएम कार्यालय में सौंप दीजिए, कहिए कि 2010 से ये काम नहीं कर रही और इनकी सेवाएं भी समाप्त नहीं की जा रही, और जबकि 2021 में वहीं पर भर्ती भी निकाली गई इनके इसी पद के लिए। जो भी आपके पास साक्ष्य हैं, देखो मौखिक कहने में और साक्ष्य प्रस्तुत करने में फर्क होता है, और कार्रवाइयां साक्ष्य के आधार पर ही होती हैं, मौखिक कहने के आधार पर नहीं होती। तो आप उन चीज़ों को ले जा करके डीएम कार्यालय में दीजिए, अपना एप्लीकेशन दीजिए, जो होगा वहां पर वो देखेंगे। इनके कहने के मुताबिक जो सेविका हैं इनके वहां की, वो काम नहीं करती 2010 के बाद से, और वो अपना त्यागपत्र भी नहीं देती, तो कैसे फिर उनकी नौकरी इतने लंबे सालों से चल रही? बात तो वैसे पते की है, लेकिन क्या ये संभव है, क्या ये सत्य भी है? इस बात की सत्यता की पुष्टि के लिए आपको साक्ष्य भी प्रस्तुत करने होंगे। ना ही आपने अभी देखो हमारे पास कोई साक्ष्य दिए, और हमारे पास दे भी देंगे तब भी आपको मैं कहना चाहूंगा कि विभाग को लिखित में प्रार्थना पत्र के साथ चीजों को सौंपना पड़ेगा, तब कहीं कार्रवाइयां होंगी। विभाग कार्रवाई नहीं करेगा आपके अकॉर्डिंग, क्योंकि इतने लंबे समय से जो 2010 से अभी तक बिना त्यागपत्र दिए और काम भी ना कर रहा हो और नौकरी चल रही हो, तो कहीं ना कहीं या तो वो पावर में है, या फिर जो है कुछ और भी मैटर चल रहा, या विभाग की लापरवाही है। अब लापरवाही इतनी भी नहीं होगी कि कोई भी सुपरवाइजर ये भी ना ध्यान दे पाए कि फलानी आंगनबाड़ी का कोई काम ही नहीं हो रहा, यानी पूरा गांव ही क्या भूल जाएंगी वहां का? ये भी तो सोचिए, काम नहीं हो रहा तो काम कर कौन रहा? ऊपर के लिए ये इतने साल से जो आप कह रही हैं, 12 13 14 साल से जो है वहां का जो डेटा है वो शासन को जा ही नहीं रहा, उस गांव का कोई भी अधिकारी वहां जो है पहुंचा ही नहीं, किसी को उस चीज की खबर ही नहीं। फिर काम कौन कर रहा भाई? 2010 से 2024 चल रहा, खुद से सोचिए ना आप कह क्या रही हैं। इसीलिए मेरा ये कहना है कि आप जो भी कह रही हैं उसके साक्ष्य भी ले जाकर के भाई जाकर प्रस्तुत करो। सिर्फ कहने से, आरोप लगाने से ही चीजें नहीं होती हैं, और आरोप ऐसे भी लगाओ जो थोड़े सत्य हों, जो सत्य लगें। अब 2010 से भाई 2024 तक खुद ही सोचो, 14 साल कोई ऐसा हो सकता है कि जो काम ही ना करें आंगनबाड़ी का? आंगनबाड़ी कोई ऐसी हो जो काम ही ना करें? जरा खुद से सोचिए। अरे 1 महीने आप मोबाइल रख करके कहीं गुम नहीं हो सकते हैं, फोन पर फोन जो इधर उधर आने लग जाएंगे, काम आपके हर महीने तो काम ही काम है, हर महीने क्या हर दिन काम है। तो आप सोचो कोई 14 साल से काम ही नहीं कर रहा पिछले, ये चीजें समझो। इनका कहना है कि 2010 से कार्यकर्ती के द्वारा कोई कार्य नहीं किया जा रहा। अब खुद ही इनका यही कहना है, साफ शब्दों में इन्होंने लिखा भी है। मैं इसको दूसरे कलर से कर देता हूं ताकि आप देख लें कि यहां पर क्या आप सभी लोग बताओ, वर्ष 2010 से कार्यकर्ती के द्वारा कोई कार्य नहीं किया जा रहा, ना ही त्यागपत्र दिया जा रहा। समझिए कितना बड़ा एक आरोप है। 2010 से यानी 14 सालों से काम नहीं हो रहा है उस सेंटर का, और कोई अधिकारी ना विजिट कर रहा ना कुछ। तो ये कहीं ना कहीं बात पचने वाली नहीं है। और फिर भी मैं कहता हूं, अगर आपके सामने ऐसी दिक्कत है भी, कोई मान लीजिएगा वो कार्यकर्ती पावर में हो, किसी के टच में हो, कुछ ना कर रही हो, लेकिन शासन को कुछ तो अभिलेख और जो भी कागजी कार्रवाई वो तो सब करनी पड़ेगी। वो नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा? अगर वो नहीं कर रही है तो आपके पास तो और अच्छी बात है, प्लस पॉइंट होना चाहिए। आप कुछ साक्ष्य प्रस्तुत कराओ विभाग में, उनकी शिकायत कीजिए डीएम से। अभी देखो आगे फिर क्या होता है। लेकिन ऐसा ना हो कि कहीं कुछ हो ही ना, आप जबरदस्ती जो है त्यागपत्र के चक्कर में उनके पड़ी हो, इस वजह से जो है दिक्कतें हो रही हो। क्योंकि देखो आपका प्रमोशन होना अलग बात है, लेकिन अगर उन्होंने त्यागपत्र नहीं दिया है
नौकरी उन्होंने जो है नहीं छोड़ी है तो आपका प्रमोशन थोड़ी उस पद पर हो जाएगा, ये भी चीजें हैं। और सेम कैटेगरी की जब आप होंगी तब जो है कुछ चीजें हो पाएंगी, क्योंकि आरक्षण प्रभावित ना हो ये भी देखा जाता है। तो जो भी है भाई, मेरा यही कहना है, आपके जो भी आरोप हैं उन पर, तो आप उन चीजों को सिद्ध कीजिए, साक्ष्य लीजिए जो दीजिए, और साथ ही विभाग में अपनी प्रार्थना पत्र शिकायत स्वरूप दीजिए। अनीता वर्मा जी बस्ती से हैं, देखो उन्होंने अपने वहां से कुछ चीजें भेजी हैं। इन्होंने लिखा था कि अनीता वर्मा हैं और भैया मैं बस्ती जिले के कप्तानगंज ब्लॉक से हूं, मेरा आपसे एक राय है, एक सलाह देने की कृपा करें। मेरी बस्ती जनपद से कोई भी यूनियन कार्य नहीं कर रहा। मेरे यहाँ इस समय राम प्रसाद चौधरी सांसद चुने गए हैं, जिनको ज्ञापन देने का मेरा मन कर रहा है, लेकिन अभी यह मेरा पहला प्रयास है, कोई जानकारी नहीं है। कृपया बताएं कि कौन कौन से मुद्दे लिखें जो सही और सटीक हों। अब लगता है कि बस्ती में जो है मुझे ही कुछ कदम आगे बढ़ाने पड़ेंगे, कोई भी यहाँ पर कुछ करने वाला नहीं है। तो देखो बहुत अच्छी बात है, मैं फिर कह रहा हूं, अगर आप पर्सनली भी कुछ कार्य करना चाहती हैं आंगनबाड़ी बहनों, तब भी आप कह सकती हैं। ऐसा नहीं है कि केवल यूनियन ही जाकर के ज्ञापन किसी नेता को सौंपेंगे तभी कुछ होगा। आज वीडियो उसी चीज का एक बड़ा उदाहरण है। यहां पर किसी यूनियन ने जाकर के ज्ञापन नहीं सौंपा, ये किसी यूनियन का रत्ती सा भी प्रयास नहीं था, ये पर्सनल आंगनबाड़ी बहन के पति का अपना प्रयास था। और आपने देखा कि वो रंग भी लाया, नेताजी ने आवाज उठाई, और तमाम हमारे ऐसे भी लोग रहे होंगे जिन्होंने फूल माला ले जाकर के भी पहनाई और फिर भी कुछ नहीं हुआ। उदाहरण अमेठी में आप ले लीजिए, अमेठी में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का फूल मालाओं से हमारे यूनियनों ने स्वागत किया, और एक बार नहीं दो बार किया, और 1 किलो फूल से नहीं, कई किलो फूल से जो है बना करके बहुत बड़ी बड़ी मालाओं से किया। और नतीजा क्या रहा कि तुरंत मुंह पर जो है उनके अटपटे बयान आ जाए, जो आ गए कि हम मानदेय तो आपको बहुत दे रहे हैं, आप तो 1 ही घंटा काम करते हैं, उस हिसाब से तो बहुत पैसा दे रहे हैं। बताओ, ऐसे ऐसे लोगों के साथ उनके प्रयास रहे, और प्रयास वो सफल भी नहीं रहे। लेकिन हां, उससे एक चीज जरूर सफल रही कि जो अंदर गंदगी थी मंत्री जी के, वो उनकी बाहर तुरंत झलक करके आ गई, और उनका उस समय गुरूर भी बहुत चरम पर था। यही वजह रही कि वो हार भी गई बहुत भारी मतों से। तो वो हारी भी और सब कुछ हुआ देखने को मिला, और सच्चाई भी, एक नया चेहरा केंद्रीय मंत्री का सामने आया बहनों के, कि वो क्या सोचती हैं बहनों के प्रति। और नतीजा, उनको मंत्री पद से भी हटाया गया, नई मंत्री भी विभाग को मिल गई। तो जो भी हुआ, जो भी प्रयास, अगर आप उनको देखें तो प्रयास हमेशा सार्थक ही रहते हैं, सही दिशा में ही रहते हैं। वो कुछ ना कुछ एटलीस्ट देकर के जाते ही जाते हैं। जैसे अमेठी में भी जो है केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को फूलमाला पहनाने का नतीजा ये रहा कि उनकी असलियत सामने आई। उन्होंने भी कड़वा जहर जो जनता के सामने बहनों का हमारे उगल दिया, और वही नतीजा रहा कि बहनों में जागरूकता आई, बहनें सजग हो गई, और बहनों ने उनको कुर्सी से उतार फेंका। ये चीजें हैं। तो वो हुआ कब? वो हुआ जब बहनों ने, या आप सब भाई बहनों ने मिलकर के, हमारे यूनियनों ने वहां पर अपना प्रयास किया कि वो हमारी समस्या को उठाएंगे, लेकिन उठाने की बजाय वो तो अपने गुरूर में चूर थी। इस वजह से, लेकिन नतीजे तो खैर सामने आ गए तुरंत। तो आप लोग प्रयास करो, चाहे फिर वो पर्सनली करो या फिर जो है हमारे यूनियन के भाई बहन वो भी करें, वो अलग है। और आप भी अगर कोई पर्सनली करना चाहे, आपके क्षेत्र में नहीं है, तो भी आप कर सकती हैं। ये मैं कहना चाहता हूं, आपके नेता हैं, आप भी उनको कह सकती हैं। अब देखो, ज्ञापन में आप क्या कहें, मानदेय वृद्धि के मुद्दों को उठाओ। बहुत ज्यादा समस्याएं तो हम लोगों की विभाग में, तो अगर हम गिनने लग जाएं तो कम से कम 30 समस्याएं तो हम यूं ही जो है निकल करके आ जाएंगी। तमाम तरह के तो शोषण में ही कम से कम 8-10 पॉइंट बन जाएंगे। तो वो सब चीजें अलग रखो। मानदेय वृद्धि के बारे में कहो कि हमारे मानदेय वृद्धि के लिए जो है आवाज उठाओ, और साथ ही उनको ये भी बताओ कि हमारी पार्टी ने जो है वादा भी किया था 2017 में, जो है वो उसको उन्होंने पूरा नहीं किया है। तो एक बार अगर उसको पूरा कर देंगे तो बहनों में सरकार के प्रति एक अच्छी सोच जो है पनपेगी। फिलहाल अभी हमारी सब बहनें सरकार के प्रति नाराज भी हैं, इसी वजह से कि वादा जो किया गया वो पूरा नहीं हुआ। और ये भी बताओ, मध्य प्रदेश जैसे राज्य में यहां से दोगुना मानदेय मिलता है और काम हम लोग बराबर ही करते हैं, तो इतना विसंगतियां क्यों हैं? सब जगह मानदेय में वृद्धियां की जाएं, तो मानदेय वृद्धि को लेकर के आप मेन मुद्दा रखें और उसको लेकर के उनको समझाएं, अच्छी जानकारियां दें। जो भी ऑल इंडिया पर हमने हर रोज आपको जानकारियों के थ्रू बताया है और समझाया है। इधर बात करते हैं, रितु मिश्रा बहन की संडीला से आती हैं। इनका कहना है, भैया जी मैं आपसे पूछना चाहती हूं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती और आशा बहू और सहायिका के आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए कई बार वीडियो में आपने बताया था, लेकिन हम लोगों के कार्ड अभी नहीं बन पा रहे हैं। किस तरह हमारे सब लोगों के बनेंगे? क्योंकि मेरी इस समय तबीयत खराब है, अगर आयुष्मान कार्ड बन जाता तो बहुत बड़ी हेल्प हो जाती। तो देखिए, कोशिश कर लीजिए, बहुत सी बहनों के बन भी गए हैं। और फिलहाल इनका यह भी कहना था कि
राशन कार्ड क्या अनिवार्य है भैया जी, बताइएगा। 6 यूनिट वाला, देखो राशन कार्ड अनिवार्य नहीं है, 6 यूनिट भी अनिवार्य नहीं है आंगनबाड़ी बहनों आपके मामले में। क्यों? क्योंकि 6 यूनिट सिंपल लोगों के लिए थे, आपके लिए केंद्र से इसका लाभ देने के आदेश आ गए थे, तो धीरे धीरे डेटा फीड हुआ। अब राशन कार्ड नंबर डाल करके चाहे वहां पर जो है किया जाता है, ओपन किया जाता है, फिर बनता है, या फिर आप आधार कार्ड के जरिए भी वहां पर चेक करवा सकती हैं, आधार कार्ड डाल करके भी वहां खुल सकता है। तो जहां आपके क्षेत्र में बन रहे हैं वहां जाओ और अपना आधार कार्ड लेकर के जाओ, और राशन कार्ड है तो उसको ले जाओ, फिर भले ही उसमें जो है 2 ही 3 यूनिट आप लोग घर में हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है राशन कार्ड तो वो भी लेते जाना और आधार कार्ड भी लेते जाना, ठीक, बाकी दिक्कत नहीं होगी। अगर डेटा उस पर फीड हो गया होगा पोर्टल पर आयुष्मान वाले, तो फिर वहां पर जो है आपका वो बन जाएगा, यानी उसमें शो करेगा तब बन जाएगा। अगर नहीं बनेगा तो वहां पर डेटा यानी फीड आयुष मंत्रालय में नहीं हुआ है। इस तरह से चीजें हैं और ये काफी लोगों की समस्याएं। संध्या जी वाराणसी से हैं, देखो उनके वहां पर ये रिटायरमेंट समारोह मनाया गया है, तो उसके बारे में उन्होंने एक ये फोटो भेजी थी। आगे यहाँ पर संध्या त्रिवेदी फतेहपुर से, इनका भी कहना था कि भैया जी मैं फतेहपुर से संध्या त्रिवेदी हूँ, मैं आपकी न्यूज़ जो है रोज सुनती हूँ, आप बहुत ही सत्य बताते हैं। मेरी एक बहन की जन्म तिथि 2 मार्च से 62 साल हो गई है, क्या उन्हें 1 साल अतिरिक्त जो काम करने को मिलेगा? 2 मार्च से इनका कहना है। तो देखो 2 मार्च वाले लोगों को नहीं मिलता, ठीक, ये आप लोगों को पता है, मार्च वाले लोगों को नहीं मिलता। जो भी मैंने लिमिट थी, जो डेट थी वो मैंने बता दी है, और बाकी इनके वहाँ पर विभाग वाले कह रहे हैं, सुपरवाइजर दीदी कहती हैं कि मिलेगा। वैसे आपने तो बताया था कि अप्रैल के बाद वालों को मिलेगा। देखो जो मैंने बताया, जो मैंने आदेश में लिखित में जो दिखाया है आप सबको, आप लोगों ने आंखों से अपने देखा है, आप उन चीज़ों पर यकीन कीजिए। बाकी बहुत से लोगों को बहुत सी जानकारियां विभाग में अधिकारियों को नहीं है उतनी जितनी आप लोगों को ऑल इंडिया के थ्रू आदेशों के थ्रू मिल जाती हैं। तो आप बेवजह बहस भी ना करो, जो वो कहें उनको करने दीजिए, कौन सा वो आपके ऊपर है तो आपको दिक्कत हो। और वो कह रही हैं कि 1 साल और मिलेगा करने को, तो करने दीजिए, क्या फर्क पड़ता है इस चीज से। रेखा जी मिर्जापुर से हैं और यहाँ पर एक्स पर यानी ट्विटर जिसका नाम एक्स हो चुका है फॉलो करना चाहती थी, तो ये इनके सामने दिक्कत आ रही है। देखो ये कह रहा है कि आप आईडी लॉगिन कीजिए, जैसे कोई साइन इन करने के लिए आपने जैसे ट्विटर यानी एक्स खोला, उसमें अपना चाहे फ़ोन नंबर ईमेल डाल करके भी आप उसको आगे बढ़ा सकती है। तो मोबाइल नंबर डाल करके इसको नेक्स्ट कर देंगी तो आगे वो बढ़ जाएगा। ऐसे चीज़ें हो जाती हैं क्योंकि पहली बार आप कर रही हैं, इस वजह से मोबाइल नंबर डाल करके लॉगिन करना पड़ता है, ताकि भविष्य में जब आप लॉगिन करें तो वो फिर लॉगिन हो जाए। कमलावती जी गोरखपुर से हैं, देखो गुमशुदा की तलाश का एक आर्टिकल भेजा है। मिष्ठी जायसवाल नाम है बच्ची का, 2 साल की है और ये लापता है। 29 जून 2024 सुबह 8:30 बजे अयोध्या कच्चा घाट से ये गायब हुई है बच्ची। अगर कहीं किसी को वहाँ पर मिली हो, किसी को इसकी जानकारी हो, तो इनके घर के नंबर नीचे दिए गए हैं, इन पर सूचना दे सकते हैं या ऑल इंडिया के थ्रू भी सूचना दे सकते हैं और यहाँ प्रसारण हो जाएगा। किरण जी महाराजगंज से है, मुख्य सेविका सुभावती देवी के सेवानिवृत्त होने पर दी गई भावभीनी विदाई। ये रतनपुर वगैरह महाराजगंज में पड़ता है, वहाँ का मामला है। 2 वर्ष के कार्यकाल में पूरे मनोयोग से किया दायित्वों का निर्वहन, इस तरह से ये कुछ आर्टिकल आए हैं जो कि सुपरवाइजर के रिटायरमेंट से जुड़े हुए हैं।